बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। उम्मीद है कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना अज़ीज़ कैटल फार्म यूट्यूब चैनल। और ये हबीबुर रहमान साहब का बछड़ा जी, वो बांध रहे थे तो रस्सी छुड़वा के आ गया। तो बाकी माशाल्लाह जी, अज़ीज़ कैटल फार्म से आप देख रहे हैं आज 17 अप्रैल 2025 और दिन है आज जुमेरात का। और सुबह को टाइम है जब मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो माशाल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म एंड पलाई सेंटर पे पलाई का काम जारी है। माशाल्लाह बुकिंग जो है वो हो रही है कुर्बानी 2025 के बछड़ों की भी और 2026 के जानवर भी हमारे पास माशाल्लाह आ रहे हैं। तो अज़ीज़ कैटल फार्म जो है वो माशाल्लाह पूरे पाकिस्तान से सबसे सस्ती पलाई कर रहा है। कोई भी दोस्त पाकिस्तान के किसी भी शहर से तल्लुक़ हो, वो बछड़ा अपना पलवाई करवा सकते हैं अज़ीज़ कैटल फार्म पे। अल्हम्दुलिल्लाह कुर्बानी के मौके पे है जानवर जो है वो पूरे पाकिस्तान में हमारे डिलीवर होते हैं A to Z, यहाँ के तमाम छोटे बड़े शहरों में। तो दोस्तों को जो जानवर होते हैं वो कोशिश होती है कि उनको उनके दरवाजे के ऊपर डिलीवर करें। किसी भी दोस्त को आगे यानी कि लोकेशन पे इकट्ठे करके वहाँ से आगे उनको अपना कैरी ना करना पड़े। तो बाकी इस साल भी हमारी जो डिलीवरी का तरीक़ाकार है वो इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि यही हो। डिलीवर जानवर जो हैं वो डोर टू डोर जो है वो डिलीवर हों अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी जानवर भी माशाल्लाह चेक करें। ये दानियाल साहब का लाल बादशाह आ गया, महमूद साहब का आ गया, चौधरी रहमत अली साहब, और ये जी माशाल्लाह ये लदीता साहब की आ गई। ये काफ़ी दूर खड़े हैं जानवर, तो बड़ा बेहतरीन। और ये भी चौधरी रहमत अली साहब का 2026 की कुर्बानी के लिए। तो माशाल्लाह जी लाजवाब चीज़ें जो हैं वो अज़ीज़ से तैयार होकर जाती हैं हर साल। ये जी कलीम साहब का शौक़ माशाल्लाह USA से। और ये जी माशाल्लाह फैसल साहब फ्रॉम कराची से। ये माशाल्लाह जी उनका पहला और ये दूसरा बछड़ा आ गया फैसल साहब का। ये चेक करें माशाल्लाह जी। अज़ीज़ कैटल फार्म जो है वो माशाल्लाह 5वां सीज़न हमारा जो है वो इस ईद पे कल कंप्लीट हो जाएगा और छठे सीज़न का जो है वो शुरुआत हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे पास 2026 के जानवर जो हैं वो पलवाई के लिए आ रहे हैं। तो जिनमें सबसे अल्हम्दुलिल्लाह कुछ दोस्तों के ऑलरेडी पहले के भी लिए हुए थे जानवर हमारे पास। तकरीबन अराउंड बाउंड तकरीबन 10-15 जानवर जो हैं वो हमारे पास 2026 के हैं ऑलरेडी। और अब जो है वो कलीम साहब के माशाल्लाह हमारे पास 3 जानवर जो हैं वो उन्होंने अज़ीज़ कैटल फार्म पे 2026 के लिए दिए हैं। और जानवर भी माशाल्लाह मैं आपको चेक करवा देता हूँ। ये जी ये 804 नंबर, कैदी नंबर 804 अबू सुफियान अंसारी साहब फ्राम कराची से। ये माशाल्लाह उनका आ गया। और ये जो है कलीम साहब ने लिया है 2026 की कुर्बानी के लिए। हम अज़ीज़ कैटल फार्म से बाई किया अल्हम्दुलिल्लाह। अज़ीज़ कैटल फार्म से जो भी जानवर आप बाई करेंगे तो आपको अल्हम्दुलिल्लाह ऑनलाइन दूसरे जानवरों परचेज़ करने की निस्बत बहुत इजी भी होगा और बेनिफिट भी रहेगा। क्योंकि हमारे पास एक तो कांटा है, जानवर जो है वो हम एक्यूरेट वज़न आपको बताएंगे। दूसरे नंबर पे बगैर जूमिंग के वीडियो और बगैर फ़िल्टर के वीडियो अल्हम्दुलिल्लाह मिलेगी आपको। किसी किस्म का यानी कि वो आपको नहीं मिस गाइडेंस या मिस जो है वो आपको गाइड करे वीडियो के थ्रू हम के जानवर जो है वो बड़ा नज़र आए। अल्हम्दुलिल्लाह जो चीज़ है वही चीज़ आपको दिखाई जाएगी वीडियो में। और अगर आप आके भी चेक करेंगे तो आपको 19-20 का भी जो है वो कलर में, उसके काद काठ में, हाइट लेंथ में जो है वो फ़र्क महसूस नहीं होगा। तो अज़ीज़ कैटल फार्म अल्हम्दुलिल्लाह एतमाद है, एतमाद का नाम है जी, दोस्तों का प्यार है, मोहब्बत है समेटे हुए अज़ीज़ कैटल फार्म। तो बाकी माशाल्लाह 2026 की भी शुरुआत हो चुकी है। जो दोस्त भी जानवर लेना चाहते हैं 2026 का, चाहे वो ऑनलाइन परचेज़ करें अज़ीज़ कैटल फार्म से या किसी और सोशल मीडिया के चैनल से, या वो ख़ुद मंडी में भी जाके अगर परचेज़ करना चाहते हैं तो मोस्ट वेलकम। आप 2025 मंडी में जाएं तो जानवर जो है वो आप थोड़ा सा SOPs के मुताबिक जो है वो उसको बाय करें। जानवर जो है वो मोटी टांगें हों ताकि वज़न उठा सके, छोटा फेस हो। छोटे फेस वाला जानवर जो होता है वो बड़ा चराऊ होता है। जानवर माशाल्लाह बड़ा खाता है और माशाल्लाह अच्छी ग्रोथ आती है उसकी भी। कोहान हो, ठीक है, हाइट हो, और झालर जो है नाफ हो माशाल्लाह, जिसे 5 लतियाँ बोलते हैं वो चीज़ होनी चाहिए। तो जानवर माशाल्लाह खूबसूरत भी बड़ा लगता है
बहुत खूबसूरत लगता है। और जानवर जो है वो अगर इन एस्पेक्ट्स के मुताबिक होगा तो माशाल्लाह अच्छी ग्रोथ देगा, अच्छा कदकार और बड़ा बड़ा जानवर बनेगा इंशाल्लाह ताला। ये अंसारी साहब का आ गया माशाल्लाह। और ये जी ये आ गया जी हमारे दोस्त हैं कामरान साहब का। ये अदनान साहब, अबू बकर साहब, और ये जी शमीम साहब फ्रॉम कनाडा से। और ये दूसरा बछड़ा जो है ये कलीम साहब ने बाय किया अजीज़ केयर फार्म से। और ये कलीम साहब के इस साल के लिए हमारे पास जो जानवर खड़े हैं माशाल्लाह। तो ये जी माशाल्लाह ये एहसन साहब का आ गया लाहौर से। ये माशाल्लाह जी। और ये जी लाहौर से हमारे दोस्त हैं फ़रकत साहब, ये माशाल्लाह उनका आ गया। और ये जी आ गया हमारे पास फ़हीम साहब का नॉर्वे से, डेनमार्क। ये फैसल साहब यूके से। और ये जी माशाल्लाह अली साहब का सियालकोट से। और माशाल्लाह जी अली साहब के बकरे भी हमारे पास पलाई के ऊपर आ चुके हैं 2026 की कुर्बानी के लिए। ये जी ये है वकास साहब की। और ये जी माशाल्लाह नुमान गुलाम हुसैन, नुमान गुलाम हुसैन साहब हैं जी, ये उनकी आगी। और ये जी माशाल्लाह कलीम साहब के, ये चेक करें माशाल्लाह गुलाइयाँ। ये सारा साल जो है वो पहले वनडे सब चारे के ऊपर थे, ये रमज़ान में जो है वो वनडे के ऊपर शिफ्ट हो गए। तो माशाल्लाह बड़े बेहतरीन किस्म के जानवर बन गए हैं। ये जो है ये कलीम साहब ने अजीज़ केयर फार्म से बाय किया 2026 की कुर्बानी के लिए। और ये जी माशाल्लाह इस साल की कुर्बानी के लिए 2025 के कलीम साहब फ्राम कराची। और ये जी फ़हीम साहब का आ गया। और ये जो है ये लियाकत साहब मस्कत से। और मोहम्मद इंसाफ साहब, ये माशाल्लाह जी ये है जी हुज़ैफ़ा साहब का माशाल्लाह बड़ा बेहतरीन। और ये जी ये आ गया जी आबद साई शेख साहब फ्राम हैदराबाद सिटी से। ये जी माशाल्लाह पेशा सदी साहबा का, ये कामरान साहब फ्राम कराची से। ये 4 बछड़े हैं टोटल, 3 ये खड़े हैं इनके कामरान साहब के, और एक बछड़ा पटेला दूसरी तरफ है। तो ये जी ये अरफान साहब फ्राम गुजरांवाला से, ये माशाल्लाह जी। और ये चेक करें माशाल्लाह जानवर जो है वो माशाल्लाह बड़ी हाइट बढ़ा रहे हैं। तो अभी फ्रेश 2 दांत कुछ हो गए हैं, कुछ अभी होने वाले हैं। तो बाकी इंशाअल्लाह अल्लाह ताला से दुआ है कि जो इस साल के लिए हमारे पास आए थे वो 2 दांत हो जाएं, और जिस मकसद के लिए लिए थे अल्लाह ताला कबूल और मंजूर फरमाए उस मकसद में। तो बाकी माशाल्लाह जी बेहतरीन किस्म की सर्विस है, डेली बेस पे अपडेट करते हैं दोस्तों को पलाई के हवाले से, फार्म के हवाले से, 1 बाय 1 बछड़ा चेक करवाने की कोशिश होती है हमारी। तो 3-4 चैनल हैं हमारे यूट्यूब के, तारक अजीज़, DGF लाइफ स्टॉक, सुपर TV और अजीज़ कैट फार्म। यहाँ से दोस्तों को अपडेट किया जाता है। तो बाज़ का मसरूफ़ी की वजह से कभी कभी वीडियो मिस हो जाती है, लेकिन आपको दूसरे चैनल पे किसी न किसी पे देखने के लिए लाजमी मिल जाती है। ये फैसिलिटी अल्हम्दुलिल्लाह आपको पाकिस्तान के क्या दुनिया के किसी भी फार्म पे नहीं मिलेगी कि आप घर बैठे हुए डेली बेस पे अपने फार्म को देखें। और माशाल्लाह जी ये अदनान साहब की। तो बाकी मेरी छोटी सी वीडियो, इसको लाइक भी करना है, शेयर भी करना है, दुआओं में याद रखना है। इंशाअल्लाह ज़िंदगी है सुबह मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।